हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। फ्रेंड्स, क्या आप भी खांसी और जुकाम से परेशान हैं? आज मैं आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रही हूँ जिससे आपकी ये प्रॉब्लम जल्दी ही ठीक होगी और कफ भी बाहर निकलेगा। इस उपाय के लिए हमें एक नींबू और 5 मुनक्का चाहिए होंगे। सबसे पहले आपने एक कांच की कटोरी लेनी है, उसमें एक नींबू का रस निकालना है और उस नींबू के रस में 5 मुनक्का रात को भिगो देना है और सुबह उठकर आपने ये रस से भरी हुई मुनक्का खानी है। ध्यान रखना दोस्तों कि आप मुनक्का को खाने के बाद आधे घंटे तक कुछ ना खाएं। ये उपाय आपको 5 दिन तक करना है और बिना किसी मेडिसिन से आपको इस जुकाम और खांसी से राहत मिलेगा। धन्यवाद।